हेलो दोस्तों, आज हम बना रहे हैं वाटर कलर पेंटिंग। वाटर कलर पेंटिंग बनाना बहुत इजी होता है और बहुत जल्दी बन भी जाता है और बहुत जल्दी सूख भी जाता है। इसीलिए हमें वाटर कलर पेंटिंग बनाना बहुत अच्छा लगता है। आप हमें कमेंट में ज़रूर बताएं कि आपको वाटर कलर पेंटिंग बनाना कैसा लगता है। आज हम बना रहे हैं नेचर से संबंधित पेंटिंग्स, जो कि एक गांव की सीन है। नेचर काफ़ी खूबसूरत होती है, इसलिए हम नेचर से संबंधित पेंटिंग्स बनाते रहते हैं। अगर आप हमारे वीडियो पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको हमारी पेंटिंग्स के अपडेट मिलते रहें।